ये गाड़ी है टोयोटा की एटियोस और गाड़ी में कस्टमर ने जैसे ही ब्रेक लगाए तो गाड़ी के टायरों से जोर की आवाज आने लगी और जब हमने गाड़ी को चेक किया तो पता चला कि गाड़ी के डिस्क पैड खत्म हो चुके हैं। इसलिए अब हम डिस्क पैड को चेंज कर रहे हैं और ये जो आवाज आ रही थी वो डिस्क पैड के ऊपर जो एक इंडिकेटर पत्ती लगी होती है वो डिस्क रोटर के साथ घिस रही थी, इसलिए ब्रेक लगाने पर गाड़ी के टायर से आवाज आ रही थी। अगर आपकी गाड़ी में भी ब्रेक लगाने पर आवाज आती है तो आप भी गाड़ी के डिस्क पैड को चेक जरूर करवाएं। Thank you.